देखो भैया एकदम पानी पानी हो रहा है। देखो लहर आ रहा है, दुकान के अंदर पानी घुस रहा। गाँव में इतना बारिश हुआ है, आने तूफान आज 24 घंटा हो गया है, बराबर बारिश हो रहा है, इतना बाढ़ आ गया है। अब ये देखिए दुकान के, ये अपनी दुकान है तो दुकान के 4 फीट नीचे तक पानी भरा हुआ है। ऐसा है।